So good afternoon, everyone. I am Uday Bhole from Scientech Technologies Private Limited. So first up, I want to say thanks to NIMI team and the students who has given the opportunity to talk on the today's session, electric vehicles technology. So today I am going to talk on this technology, electric vehicles. What is electric vehicle, how it is emerged, what is the technology, what are the different parts of electric vehicles, what is the future, what are the technological trade offs. So everything we will discuss in today's session. And then later on, it's a second part is about the power electronics and there's some training products which we are making, our company is making. So let me first introduce about our company. My company is almost 40 year old and engaged in manufacturing of test and measurement instruments and training products. So lot of training products we are manufacturing, and electric vehicle is the new trend or new emerging technology which is coming. So we are making products on electric vehicles also. So that also we can discuss in the next session. But before that, first it is important to understand about the journey of electric vehicles. What's electric vehicle and what's the different parts of electric vehicle and what is the technology behind it. So first let me introduce you about myself. I'm working with this company from last 25 years, and I worked in production department in my initial period of working in the company. And then later on, I switched to customer support, then marketing, and then I worked in the R&D department for almost 11 years. So that was the totally dedicated engagement with the R&D for 11 years. And after that, I'm looking after some administration part also, and partially engaged in R&D also. So abhi main electric vehicles भी देख रहा हूँ. एक जो सेक्शन है जिसमें डेवलपमेंट हो रहा है हमारी कंपनी में, वो एक सेक्शन भी देख रहा हूँ. सो दैट्स व्हाई आई सिलेक्टेड दिस टॉपिक, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स टेक्नोलॉजी. सो लेट्स मूव विद दिस टॉपिक. सो यू कैन चैट विद योर क्वेरीज इफ इन बिटवीन, इफ एनीबडी इज हैविंग सम एनी क्वेरी, दे कैन चैट, दे कैन पोस्ट देयर मैसेज इन द चैट बॉक्स. एंड आई एम रिक्वेस्टिंग ऑल ऑफ यू टू शेयर योर ईमेल आईडीज एंड योर एड्रेसेस, so that your contact number, so that in future also we can share the learning data with you, because it's not the one time engagement with your team and with you. So you can be connected with us. When you share your data with us, we will keep posting the important information with you. So let's start with the this webinar. So need of electric vehicle. So need of electric vehicles. So as on today, almost 23 crores of vehicles are registered in India, and out of that, 2.05 crores vehicles are registered in 2019. But I want to say the huge number of vehicles on the road. You can see the photograph itself. It's from any metro city. I don't know from where it's taken from the internet, but this is the fact scenario. You all of you are aware that this is the scenario. This much vehicles are on the road, and for these vehicles, we are totally depends on the fuel like gas, petrol, diesel, which are not sustainable. We know what is the meaning of sustainable. Sustainable means the thing by which we can reuse it again and again, year to year, and our children and our next generation and then their next generation will also survive with the same sources. But it is not with the same the conventional sources of non-renewable energy. So renewable energy like the solar or wind technology or other biothermal energies, so these kinds of energies are sustainable. So once you are converting your vehicles into electric, you can charge it with the solar and then you can go for the any sustainable type of energy. To ye baat to hame pakki hai ki hum electric vehicle, hame अगर हम हमारे व्हीकल्स को इलेक्ट्रिक कन्वर्ट कर लें या हमारे व्हीकल्स इलेक्ट्रिक हो जाए, तो हम सोलार टेक्नोलॉजी का यूज कर पाएंगे और सस्टेनेबल एनर्जी का यूज कर पाएंगे. एक गवर्नमेंट का मिशन था 2013 में, जिसका नाम था NEMMP, नेशनल इलेक्ट्रिक मोबिलिटी मिशन प्लान. इस मिशन में ये डिसाइड हुआ था, गवर्नमेंट ने डिसाइड किया था कि बाय 2020 हम मैक्सिमम व्हीकल्स इलेक्ट्रिक
कन्वर्ट कर देंगे, जो कि अभी नहीं हो पाया, जिसमें से हमने टू व्हीलर्स और थ्री व्हीलर्स पे काफी काम कर लिया है। ये 2013 में जब डिफरेंट गवर्नमेंट था उस वक्त का ये मिशन था, देन लेटर ऑन दिस मिशन इज डिफरेंटली सेपरेटेड इनटू सम डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स आल्सो। तो इसमें अभी टू व्हीलर्स और थ्री व्हीलर्स पे ज्यादा फोकस किया गया है, और 2024 तक ये मिशन है कि ऑलमोस्ट ऑल टू व्हीलर्स एंड थ्री व्हीलर्स विल बी कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिक। सो this is the fact that electric vehicle is the need of the day, is the need of the hour. So we need to understand what is the technology and how we can convert our vehicles into electric. So what is electric vehicle? Electric vehicle means battery electric vehicle or pure electric vehicle. Sometimes it is called as a battery electric vehicle, sometimes it is called as a pure electric vehicle. So BEV bhi kehte hain na, PEV bhi kehte hain. So it uses the chemical energy stored into the rechargeable batteries. So ultimately in electric vehicle, batteries are the important thing, batteries on which the battery electric vehicles are working. If I am talking about electric vehicle to trains bhi hai, purane kai saalon se hum electric trains ko dekhte hain, these are also the electric trains are electric vehicles, but when I am talking about the BEV, तो एक बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात आती है, जैसे कार हो गया, मोस्टली द रोड ट्रांसपोर्ट की हम बात करते हैं जब भी इलेक्ट्रिक व्हीकल या बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल के बारे में बात करते हैं। और प्योर इलेक्ट्रिक व्हीकल जब मैं कह देता हूं तो इसमें कोई भी हाइब्रिड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं होता है, इट्स अ प्योर इलेक्ट्रिक व्हीकल, सो वो बैटरी बेस्ड ही होता है टोटली। सो दिस रन्स ऑन द केमिकल एनर्जी, समटाइम्स इट इज ऑल्सो नोन एज इलेक्ट्रोकेमिकल एनर्जी। अल्टीमेटली जो भी केमिकल एनर्जी स्टोर्ड इन टू द बैटरी which is charged with the electric energy, so that's why people are technically called as a, this technology is a electrochemical vehicle, but hum agar isko agar hum ek popular word mein popular term jo use hoti hai usme kahe to these are known as the electric vehicle or battery electric vehicle. So these vehicles uses the motors and controllers instead of internal combustion. So internal combustion engine jo hota tha purane जो व्हीकल्स है, कन्वेंशनल व्हीकल्स, हमारी नॉर्मल कार होती है, ये जो नॉर्मल ट्रक और नॉर्मल बसेस होती है जिसमें डीजल और पेट्रोल भरा जाता है, देन व्हेन द डीजल एंड पेट्रोल बर्न्स द हॉट गैसेस आर प्रोड्यूस्ड, दैट हॉट गैसेस प्रोड्यूस्ड द प्रेशर बाय व्हिच द पिस्टन मूव्स एंड पिस्टन प्रोड्यूसेस द फोर्स टू मूव द व्हीकल एंड दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज प्रोपल्शन। सो दिस प्रोपल्शन एंड इंटरनल कंबशन वी नो ऑल दिस टेक्नोलॉजी वी नो फ्रॉम मेनी ईयर्स, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में हम पढ़ते आ रहे हैं, बट हियर इन दिस इलेक्ट्रिक व्हीकल ऑल दिस थिंग्स आर रिप्लेस्ड विद द इलेक्ट्रिक मोटर एंड द बैटरी इटसेल्फ। So this is a very simple definition. When you are replacing your internal combustion and propulsion by a battery and motor, the vehicle itself becomes an electric vehicle, and the technology is called as electric vehicle technology. Coming to the next slide. So history of electric vehicle. So it's hard to pinpoint the invention of the electric car. Yes, it's hard because जब हमने लेड एसिड बैटरीज का इन्वेंशन किया जो कि 1800 के आसपास हुआ था, आफ्टर दैट इलेक्ट्रिक व्हीकल का इन्वेंशन हुआ है, और किस कंट्री में हुआ है और किस जगह से शुरुआत हुई है ये कह पाना मुश्किल है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी डेवलपमेंट चल रहे थे। इलेक्ट्रिक व्हीकल, एज आई टोल्ड यू अर्लियर ऑल्सो, इलेक्ट्रिक ट्रेन तो ही, सो इट्स नॉट द न्यू टेक्नोलॉजी, द थिंग्स आर गोइंग फ्रॉम द पास्ट। सो हिस्ट्री इज लॉन्ग, एंड फर्स्ट ह्यूमन कैरिंग इलेक्ट्रिक व्हीकल जो था, जो ऑन रोड था, वो 1881 में था, एक फ्रेंच साइंटिस्ट ने डेवलप किया था, ही वाज गुस्ताव ट्रू, एंड उसमें लेड एसिड बैटरी का इस्तेमाल किया था, एंड दैट वाज आफ्टर द इन्वेंशन ऑफ लेड एसिड बैटरी इन 1859। सो 1859 में जब लेड एसिड बैटरीज इन्वेंट हो गई, जब प्रॉपरली लेड एसिड बैटरी इम्प्लीमेंट हो गई, आफ्टर दैट 1881 में ये फर्स्ट व्हीकल रजिस्टर किया गया है जो कि इलेक्ट्रिक था। सेकेंड इलेक्ट्रिक कार डेवलप्ड इन 1930, जो कि थोड़ा और इसमें हम देख रहे हैं कि एक प्रोफेशनल लुक है, जो लाइट भी हम लाइट सोर्स भी देख पा रहे हैं, और उसको थोड़ा सा एक व्हीकल का एक पर्टिकुलर फॉर्म है इसके अंदर। कमर्शियल हम कहें ऑन रोड, तो 1970 दिस वाज द व्हीकल डेवलप्ड इन 1970 विच वॉज कम्प्लीटली इलेक्ट्रिक। So there are some common concerns about the electric vehicle which I want to share with you before going ahead with the electric vehicle.
electric engine provides the limited mileage. People think that there are limited mileage. We cannot ride far away. A complete recharge will take a lot of time. Charging is again another criteria by which the limitations is takes place. Little infrastructure for charging across the countries. There are less charging stations in the country. And the speed of the electric vehicle, again, आज जो यूथ है वो फास्ट कार चलाना चाहता है, हाई स्पीड कार चलाना चाहता है, तो उस हिसाब से हम देखते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल में हमें नहीं मिलती है. ऐसा कंसर्न्स है, इस तरह के कंसर्न्स है जो कि कई सालों से डेवलपमेंट होते होते ओवरकम हुए हैं. ये कंसर्न्स आर नाउ मिटिगेटेड एंड लॉट ऑफ डेवलपमेंट हैज बीन टेकन एंड लॉट ऑफ न्यू थिंग्स आर देयर इन द कार, इन द इलेक्ट्रिक कार, एंड दीज आर ओवरकम ऑलरेडी. One concern is the batteries, the cost of the batteries, so the cost of the vehicle is high. This also is the popular, what I can say, the concern about the electric vehicle. But we need to think that the electric vehicles are the environment friendly vehicles, which are not emitting the pollution. Agar main carbon footprint ki baat karu, to compared to diesel cars, petrol car or engine jo internal combustion engine ke base mein compare karte hai, to iska carbon footprint bahut kam hota hai. If we are using the charging stations like by use of solar technology, then that will be a definitely very very low carbon footprint. So carbon dioxide, carbon monoxide and sulfur dioxide and hydrocarbons are the pollutants which are emerged from the normal cars, normal vehicles. This kind of emission led to the global warming. Hum jante hain ki out of 20 most polluted cities mein 14 India mein hai. WHO ki report ye explain karti hai. So electric vehicle is environment friendly and do not emit the toxic gases. So it is the reason for which we should use the electric vehicle, and the future is electric vehicle. Definitely we need to accept this fact. So if I explain you electric vehicle, so what is electric vehicle compared to the conventional vehicle? These three slides are very simply can tell you what is the electric vehicle. So in first picture you can see that is the conventional vehicle where the fuel tank is there which energizes the engine. And due to the internal combustion process, the piston moves and the transmission takes the power and the wheel moves. So the whole car moves. This is the conventional method of the normal vehicles. Now, another type of vehicle is the hybrid vehicle, which is the combination of two technologies. One is the conventional technology, engine based, and second is the electric vehicle. So you can see here a motor, battery and motor is also there, and transmission is also there, and fuel and engine and transmission is also there. So humne fuel, engine aur transmission jis tarike se humne conventional mein samjha hai wo to same yahan par apply hota hai, but in parallel to that yahan pe ek battery bhi hai, ek motor bhi hai jo transmission ko power deta hai, energize karta hai, so that hamara car, hamara vehicle se move hota hai. So this kind of vehicle is known as hybrid vehicle, which uses the hybrid technologies, the combination of two technologies. Coming to the BEV, which is pure electric vehicle, is only having the battery which energizes the motor moves, and the transmission gets the power from the motor and it moves, and then the vehicle moves. So this is the pure electric vehicle, pure form of electric vehicle. So you can see here, इस पिक्चर में यहाँ पे शो किया हुआ है एक फ्यूल टैंक है, यहाँ पे फ्यूल सेल्स स्टैक किया हुआ है, एंड दिस यू कैन सी द डीसी टू डीसी कन्वर्टर एंड डिफरेंट कूलिंग सिस्टम्स ऑफ द कार्स आर शोन, एंड अ बैटरी पैक इज ऑल्सो देयर एंड फ्यूल फिलर इज शोन हियर. सो इट इज अ हाइब्रिड काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी एंड हियर द फ्यूल टैंक इज शोन एज अ हाइड्रोजन. सो हाइड्रोजन can be also a fuel which can be hybrid with the electric vehicle. So gas also can be hybrid with the electric vehicle, diesel or petrol can be also hybrid with the electric vehicle, or hydrogen can also be hybrid with the electric vehicle. So hydrogen bhi ek jo hum water se extract kar sakte hain, wo bhi ek electric vehicle ke sath joda ja sakta hai aur ek clean vehicle produce karne mein, production karne mein jo help karta hai. So what is the working principle of BEV, battery electric vehicle ka working principle kya hai, hum ye samajhte hain. So
एक चित्र आप यहाँ पे देख रहे हैं, एक पिक्चर जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये फ्रंट व्हील्स है, यहाँ पे दो बैक व्हील्स है, बैटरी इज शोन हियर। सो बैटरी इज सेंडिंग द पावर टू द मोटर, एंड मोटर से ये ट्रांसमिशन कनेक्टेड है, ट्रांसमिशन रॉड कनेक्टेड है, एंड देन द व्हील्स आर कनेक्टेड। सो पावर इज कन्वर्टेड फ्रॉम द डीसी बैटरी, सो बैटरीज आर द डीसी एज यू नो, सो दिस पावर फ्रॉम द डीसी बैटरी टू एसी फॉर द इलेक्ट्रिक मोटर। सो पावर इज कन्वर्टेड फ्रॉम डीसी टू एसी बाय यूजिंग यूज ऑफ इन्वर्टर्स, and that AC power is fitted to the motor. So motor moves. So motor moves, so the vehicle moves. So this is the simple working principle. And when you speed up the vehicle or when you speed down the vehicle, you just need to pedal the accelerator. आपके accordingly आपको ज़्यादा speed चाहिए कम चाहिए तो you can change the accelerator. Accelerator sends a signal to the controller. Controller is nothing but a circuitry into the electric vehicle, which takes the information from the pedal and it sends the accordingly it sends the information to the motor through a inverter. So inverter is basically changing its frequency by change of the accelerator position. So when frequency is high, the speed will be high. When the frequency will be low, the speed will be low. This is the basic common principle of any working principle of any battery electric vehicle. So now what is hybrid electric vehicle? So hybrid electric vehicle, as I told you earlier also, the hybrid electric vehicle is a combination of two technologies. यहाँ पर आप चित्र में देख पा रहे हैं कि एक रिजर्वायर और इंजिन दिखाया हुआ है, और सेकंड यहाँ पर आपको बैटरी कन्वर्टर और इलेक्ट्रिक मोटर दिखाया हुआ है। इस तरीके के अरेंजमेंट को हम पैरेलल हाइब्रिड अरेंजमेंट कहते हैं। तो हाइब्रिड कार्स भी दो तरह से हो सकती है, पैरेलल हाइब्रिड कार्स होती है, पैरेलल हाइब्रिड व्हीकल्स होते हैं, एक सीरीज हाइब्रिड व्हीकल्स होते हैं। पैरेलल हाइब्रिड व्हीकल्स को मैं एक्सप्लेन ऐसे करूंगा कि हमारा जो फ्यूल टैंक होता है वो इंजिन को एनर्जाइज करता है, इंजिन जो पिस्टन से ट्रांसमिशन को पावर करता है, और पैरेलल में बैटरी को भी हम सप्लाई, जो बैटरी से सप्लाई कन्वर्टर और इलेक्ट्रिक मोटर को देते हैं, और वो भी ट्रांसमिशन को एनर्जाइज करती है। तो वी आर गेटिंग टू पावर्स फ्रॉम टू डिफरेंट सोर्सेस टू द ट्रांसमिशन एट द ट्रांसमिशन लेवल। सो ट्रांसमिशन मूव्स एंड व्हीकल मूव्स। तो व्हीकुलर मोशन के लिए यहाँ पे जो ड्राइव ट्रेन है, दिस ड्राइव ट्रेन इज गेटिंग द पावर फ्रॉम टू डिफरेंट टेक्नोलॉजीज। सो एंड पैरेलली, बोथ आर वर्किंग पैरेलली, दैट्स व्हाई दिस टेक्नोलॉजी इज कॉल्ड एज पैरेलल हाइब्रिड व्हीकल्स। Now coming to the series hybrid vehicle, it's very simple. In series hybrid vehicle, only electric motor is the main fundamental thing which drive this drivetrain. So this drivetrain is basically depends on electric motor. So whatever the power is coming from the whatever the sources, but the motor is getting the power and motor is moving the wheel. Okay. So now how the motor is getting the power? Now there may be two options. One is the through the battery and another is through the इंजिन एंड द जनरेटर। सो रिजर्वायर मतलब वही हमारा फ्यूल टैंक, हम इंजिन को फ्यूल से भरते हैं, हम इंजिन को यूज करते हैं फ्यूल के हेल्प से, और एक जनरेटर लगाया जाता है। दिस बेसिकली दिस जनरेटर इज नथिंग बट अल्टरनेटर, लाइक इन अ नॉर्मल कार। आज में एक नॉर्मल कार को आप कंसिडर कीजिए जो इलेक्ट्रिक नहीं है, फिर भी उसमें एक बैटरी होती है। हाउ दैट बैटरी इज गेटिंग चार्ज? So that there is again engine is connected with the generator. So generator is basically an alternator, a small motor, a small induction motor, synchronous motor. It's an alternator. It generates the AC power supply, and that generated power supply is fitted to the converted into the DC and is fitted to the battery here. सिमिलरली हमारे जो नॉर्मल कार के अंदर, इसको हम डायरेक्टली हम डीसी चार्जिंग के लिए यूज करते हैं, यहाँ पे हमने बैटरी को चार्जिंग के लिए यहाँ पे यूज किया, फिर बैटरी से हम वापस बैटरी को भी चार्ज कर सकते हैं, और अब इस जनरेटर को हम जो चार्ज करके हम इलेक्ट्रिक मोटर को भी ये सप्लाई फिट कर सकते हैं। तो सीरीज हाइब्रिड जो है वो बैटरी पे चलेगा इधर, या फिर इस जनरेटर से प्रोड्यूस्ड पावर सप्लाई पे, या बैटरी पावर सप्लाई पे, दोनों में से किसी एक पावर सप्लाई पे चलेगा। वेयर इज पैरेलल हाइब्रिड वर्किंग ऑन बोथ दी पावर फ्रॉम दी बोथ दी काइंड ऑफ टेक्नोलॉजीज। सो नाउ व्हाट आर द मेजर कंपोनेंट्स ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल? बैटरी पैक, चार्जर यूनिट, मोटर एंड कंट्रोलर यूनिट, दिस आर द फोर मेन बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ द मोटर। यू कैन सी इन दिस डायग्राम द बैटरी चार्जर इज शोन हियर एंड हाई वोल्टेज बैटरीज देयर। इट मींस द बैटरी चार्जर इज कनेक्टेड विद द हाई वोल्टेज बैटरीज, सो दिस बैटरीज आर गेटिंग चार्ज्ड। वंस दिस बैटरीज आर गेटिंग चार्ज्ड, इट फीड्स द चार्ज टू द इन्वर्टर, दिस पावर सप्लाई इज गेटिंग टू द इन्वर्टर, इन्वर्टर कन्वर्ट्स दिस डीसी एनर्जी इनटू एसी एनर्जी,
and this AC energy is fed to the electric motor. Electric motor provides a torque to the wheel through the transmission. So this is the basic simple working flow of any simple vehicle. This battery, again, this battery is given to the DC to DC converter, and here ancillary loads is mentioned. Ancillary loads का मतलब है कि कई तरह के loads होते हैं कार में. आज हम एक normal car को भी आप imagine कीजिए, एक wiper होता है, air conditioner होता है, heater होता है, infotainment होता है, हम music सुन सकते हैं, radio चलाते हैं हम कार में, हम बहुत सारे लाइट चलाते हैं, बहुत सारे ऑपरेशंस कार में इलेक्ट्रिकली करते हैं. तो फ्रॉम वेयर दिस इलेक्ट्रिक एनर्जी इज कमिंग, सो देयर आर दीज आर डिफरेंट एंसिलरी लोड्स, दिस आल्सो रिक्वायर्स पावर. सो दिस पावर इज आल्सो गेटिंग फ्रॉम द सेम सोर्स ऑफ बैटरी. सो वी आर यूजिंग डीसी टू डीसी कन्वर्टर्स फॉर दिस. वी विल लर्न अबाउट डीसी टू डीसी कन्वर्टर्स. दीज आर द कन्वर्टर्स विच आर चेंजिंग द फॉर्म ऑफ वन डीसी वोल्टेज टू अदर डीसी वोल्टेज एज पर द नीड ऑफ द लोड्स. सो दीज आर द इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपोनेंट्स. So controller unit is the brain of the electric vehicle. So DC to DC converter, inverter, speed controller, these are the main different building blocks of controller unit. I can say a controller unit as a CPU, एक processing है हमारा central processing unit, जैसे computer system में होता है, ठीक उसी तरीके से हम एक electric vehicle में हम controller unit को समझ सकते हैं, जो पूरा एक algorithm based, programming based काम करती है और जो अपने signals को उसके हिसाब से algorithm based drive करती है, and the driver gets the input. Ultimately, driver is the power electronic circuitry and controller unit is the embedded circuitry. इन दोनों का combination है. Embedded मतलब microcontroller based circuitry. Microcontroller based circuitry drive करता है हमारे power electronic circuitry को, और power electronic circuitry drive करती है motor. So first part is the battery. Battery हम लोग बचपन से पढ़ते आए हैं. सिक्स सेवन्थ के क्लास में हमने प्राइमरी सेल्स सेकेंडरी सेल्स पढ़े हैं कि प्राइमरी सेल्स को हम यूज नहीं कर सकते, दूसरी बार सेकेंडरी सेल्स चार्जेबल होते हैं, ये हम शुरुआत से पढ़ते हैं. सो आई कैन क्लासिफाई हियर द बैटरीज लाइक इलेक्ट्रोकेमिकल बैटरी, फिजिकल बैटरी एंड बायोलॉजिकल बैटरी. सो इलेक्ट्रोकेमिकल बैटरीज आर द प्राइमरी बैटरी, सेकेंडरी बैटरी एंड द फ्यूल सेल्स. सो प्राइमरी बैटरी, जैसा मैंने बताया कि इट कैन बी यूज एट वंस एंड देन इट विल बी डिस्कार्डेड. जैसे एल्कलाइन बैटरीज होती है, नॉर्मल एल्कलाइन बैटरी आप सभी लोगों ने देखी होगी, टॉर्च वगैरह घड़ी में हम लोग यूज करते हैं, इस तरीके की बैटरीज प्राइमरी बैटरीज होती है. सेकेंडरी बैटरीज जो हम यूज करते हैं हमारे मोबाइल फोन में होती है, सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है, या हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में यूज करते हैं. तो जिन बैटरीज को हम फिर से चार्ज कर सकते हैं और वापस से उसको यूज कर सकते हैं, उन इलेक्ट्रॉड्स को हम फुल्ली पावर एनर्जाइज कर देते हैं वापस. थर्ड वन इज द इलेक्ट्रोकेमिकल में थर्ड वन इज है फ्यूल सेल. सो फ्यूल सेल, बेसिकली फ्यूल सेल आपने सुना होगा एक प्रोटॉन एक्सचेंज मेम्ब्रेन होती है, पीईएम मेम्ब्रेन कहा जाता है उसे, प्रोटॉन एक्सचेंज मेम्ब्रेन. दिस मेम्ब्रेन इज अ सेल और इज अ बैटरी, बट इट गेट्स द सप्लाई, इट रिक्वायर्ड द सप्लाई एक्सटर्नली. तो अगर हम एक फ्यूल सेल को वर्किंग को हमें समझना है तो इस तरीके से समझना होगा कि अगर मेरे पास में कोई सोलर सेल है और मैं उससे एक फ्यूल सेल कनेक्ट कर देता हूं, तो सोलर सेल से फ्यूल सेल एनर्जाइज हो जाता है. जैसे ही फ्यूल सेल एनर्जाइज हो जाता है तो हम फ्यूल सेल का जो आउटपुट है हम किसी भी दो वाटर टैंक में दे सकते हैं. तो वाटर टैंक में अगर वो फ्यूल सेल का आउटपुट दिया तो वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को स्प्लिट कर देता है वाटर में से, एंड वी गेट द हाइड्रोजन इन वन टैंक. वंस यू गेट द हाइड्रोजन इन वन टैंक, this fuel cell is a reversible fuel cell. So again this hydrogen can be fitted to the same fuel cell and the same fuel cell will produce the electrical voltage. Now you see the magic. हमने solar energy से सबसे पहले hydrogen बनाया, hydrogen से हमने वापस electrical energy बना लिया. तो इसमें then what is the magic? फिर हमने अगर solar cell से ही बनाना तो हम direct बना लेते हैं, but यहाँ पर जो efficiency की बात है, अगर हम यहाँ पर solar cell का हम अगर 10% इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमें fuel cell से जो hydrogen आएगा वो हम उसके उसके compare में हम 80% के आसपास में हम उससे power ले सकते हैं. So the output will be very high compared to solar energy which we are using. So this is the electrochemical, these are the electrochemical batteries. Physical batteries जैसे solar cell होता है, photovoltaic cell होता है, जो फोटो सिंथेटिक प्रोसीजर होती है उस पर काम करता है. जब भी हम किसी सेमीकंडक्टर सिलिकॉन सेमीकंडक्टर को हम जब धूप में रख देते हैं तो फोटॉन्स आर इमिटेड ऑन फोटॉन्स और फॉल ऑन द सोलर पैनल एंड इट गेट्स एन एनर्जाइज्ड एंड जनरेट द वोल्टेज, जनरेट द ईएमएफ.
तो एक जो वोल्टेज प्रोड्यूस होता है, एनर्जी प्रोड्यूस होती है, जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं कई सारे एप्लीकेशंस के लिए. दिस इज नथिंग बट अ फोटोवोल्टाइक सेल और सोलर सेल. सो बैटरीज आर कॉल्ड एज अ वोल्टाइक सेल एंड द सोलर सेल इज द फोटोवोल्टाइक सेल. बेसिकली बस इतना ही अंतर होता है. इलेक्ट्रिक डबल लेयर कंडेंसर, सो दीज आर द कैपेसिटर, सुपर कैपेसिटर, अल्ट्रा कैपेसिटर, जो अभी आने वाले समय में भी हम इसका इस्तेमाल देखने वाले हैं और अभी भी इस पर रिसर्च चल रहा है काफी. देन द विच आर यूज टू स्टोर द एनर्जी एंड देन अगेन दिस एनर्जी कैन बी रीयूज. थर्मल सेल्स, जो मोल्टॉन्स, जो मेल्ट मोल्टॉन सॉल्ट होता है बेसिकली, उनको लेकर थर्मल सेल्स बनाए जाते हैं जो कि हीट एनर्जी को एक स्टोर करके रखता है काफी समय तक और बाद में दिस हीट एनर्जी कैन बी यूज्ड फॉर द हीट पर्पस आल्सो एंड कैन बी कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिसिटी आल्सो. थर्ड वन इज द बायोलॉजिकल बैटरी, इज द एंजाइम बेस्ड सेल्स. सो एंजाइम बेस्ड सेल्स, आई थिंक यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट द नैनो टेक्नोलॉजी. एक नैनो टेक्नोलॉजी बेस्ड सेल्स होते हैं जो एक नैनो टेक्नोलॉजी बेस्ड मटेरियल का इस्तेमाल करके बनाए जाते हैं. ये एंजाइम बेस्ड सेल होते हैं. इसमें ये ट्रांसपेरेंट सेल होते हैं क्योंकि इसके अंदर सेमीकंडक्टर यूज नहीं हो रहा है. अगर हम सिलिकॉन सेमीकंडक्टर ले लेते हैं फोटोवोल्टेक के लिए लिया, तो अगर आप इसको आपकी खिड़की पर लगा दोगे तो आप बाहर का देख नहीं पाओगे. बट बायोलॉजिकल बैटरीज जो एंजाइम सेल होंगे, इससे जब सोलर सेल बनाए जा रहे हैं या जो बनाए जाएंगे फ्यूचर में, वो हम हमारे विंडो पेन में भी लगा सकते हैं और हमारे विंडोज के कांच भी उस वक्त में एनर्जी लेंगे और एनर्जी को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करेंगे. इवन हमारी वॉल्स पे जो पेंट हो रहा है, वो पेंट भी हमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करके देगा. सो दीज आर ऑल द एग्जांपल्स ऑफ बायोलॉजिकल बैटरी. नाउ कमिंग टू द अवर टॉपिक ऑफ इंटरेस्ट इज द सेकेंडरी बैटरीज विच आर डिफाइंड इन द डिफरेंट कैटेगरीज, जो कि निकल मेटल हैलाइड, लिथियम आयन, लेड एसिड और निकल कैडमियम, ये सारी ये तरह की बैटरीज होती है जो हम इलेक्ट्रिक व्हीकल में यूज करते हैं. तो फंक्शन क्या होता है इलेक्ट्रिक व्हीकल में बैटरीज का? जैसे मैंने बताया कि नॉर्मल कार को आप इमेजिन करिए, हमें उसमें लाइट भी चलाना होता है, हॉर्न भी चलाना होता है, म्यूजिक भी सुनना है. फॉर ऑल दिस इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस टू रन ऑल दिस इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस और इंफोटेनमेंट, वी रिक्वायर द इलेक्ट्रिसिटी विच वी आर गेटिंग फ्रॉम द वन बैटरी. सो राइट नाउ ऑल्सो देर इज वन बैटरी which fulfills all these functions. But in electric vehicle, apart from that, there is a motor, there is charge controller, there are DC to DC converters and lot of other circuitries are there, which also require the power, and this power is also taken from the battery itself. So, whole and soul, what I can say, I can summarize that the function of the battery in electric car is to run the motor, to drive the motor, and to run other electrical appliances. So now let us understand the batteries. What is battery? So battery are of two types. Cells हमने जैसे पढ़े हुए हैं. Mainly batteries को हम classify करते हैं उनकी C rating पे, जिसको हम charge rate बोलते हैं. C rating कहा जाता है. And the very basic fundamental formula for C rating is the ampere hour rating divided by the C rating of the battery. तो इसको हम example से एक समझते हैं कि बैटरी हम किस तरीके से हमें सिलेक्ट करना चाहिए. बैटरीज कई सारी मार्केट में मिलती है. इफ यू सी द एक्साइट, इफ यू सी द VRL, इफ यू सी एनी एनी कंपनी बैटरी कंपनी को आप उठा के देखते हैं, तो उसमें आपको C10 बैटरी मिलेगी, C5 बैटरी मिलेगी, C20 बैटरी मिलेगी और इनकी प्राइसिंग भी अलग अलग होती है. ठीक है, C10 बैटरीज और C20 बैटरीज बेसिकली इनका चार्ज और डिस्चार्ज रेट होता है, जो मैंने सी रेट कहा वो होता है. और उसका जैसे मैंने फॉर्मूला आपको बताया, द टोटल उसकी चार्ज जो बैटरी की एम्पियर आवर रेटिंग है डिवाइडेड बाय द सी रेटिंग. तो मैं एक एग्जांपल के लिए लेता हूँ. 100 एम्पियर आवर की बैटरी ली है मैंने और मैं मेरे घर में एक सोलर पावर प्लांट लगा रहा हूँ. ठीक है, सो इफ आई एम यूजिंग 100 एम्पियर आवर बैटरी एंड आई एम गोइंग टू इंस्टॉल इट माई होम फॉर अ सोलर पावर प्लांट, तो फॉर्मूला इसका ये बोलता है कि एम्पियर आवर रेटिंग हमारी होगी 100 एम्पियर. और अगर मैंने C20 बैटरी लिया तो 100 एम्पियर डिवाइडेड बाय 20 सो इज इक्वल टू दी हो गया ये 5 एम्पियर. इट मींस दैट द C20 बैटरी इज दैट बैटरी विच विल चार्ज और डिस्चार्ज योर 100 एम्पियर बैटरी इन 5 इयर्स इन बाय मैक्सिमम 5 एम्पियर. तो वो जो मैक्सिमम रेटिंग इससे, वो चार्ज और डिस्चार्ज रेट निकल के आता है
100 एम्पियर हमारी बैटरी कैपेसिटी है, हमने उसको 20 से डिवाइडेड किया तो हमें 5 एम्पियर मिला है। तो जो 5 एम्पियर से है हम इसको मैक्सिमम चार्ज या डिस्चार्ज कर सकते हैं, इसके ऊपर जाएंगे तो बैटरी की हेल्थ को नुकसान है, बैटरी की लाइफ को नुकसान है। सिमिलरली जब हम C10 बैटरी को अगर हम देखेंगे, 100 एम्पियर की बैटरी है और अगर C10 में बैटरी मैंने मेरे घर के लिए खरीद ली तो 100 डिवाइडेड बाय 10 हो जाएगा, इक्वल टू 10 एम्पियर आया। तो मैं 10 एम्पियर से मैं उस बैटरी को चार्ज कर सकता हूँ, डिस्चार्ज कर सकता हूँ। नाउ इमेजिन कि हमें सूर्य कितने घंटों के लिए मिलता है, सुबह हम अगर 10 बजे से भी अगर कंसिडर करते हैं 6 बजे तक तो टोटल मुझे 7-8 घंटे के लिए या 4 बजे तक, 6 बजे तक तो नहीं कहेंगे बहुत डाउन हो जाता है, 4 बजे तक अगर 10 से 4 हम अगर कैलकुलेट करते हैं तो 6 आवर्स के लिए मुझे मैक्सिमम सन रेडिएशंस मिलते हैं। उन सन रेडिएशंस को उन 6 घंटे में मुझे कैप्चर करना है, मैं कितने भी सोलर पैनल लगा लूं लेकिन मुझे जो बैटरीज में इस्तेमाल करूंगा अगर मैं उससे सिर्फ 5 एम्पीयर को हिस्से ही चार्ज कर पाऊंगा तो मैं कितना कर पाऊंगा, 6 घंटे के अंदर 30 एम्पीयर ही मुझे मिलता है। अगर मैं C10 बैटरी ले लेता हूं तो मुझे 6 घंटे के अंदर 60 एम्पियर मिल जाएगा, जो कि मुझे C20 बैटरी के अंदर 30 एम्पियर ही मिल रहा था, यहाँ पे मुझे 60 एम्पियर मिल जाएगा। तो मुझे जस्ट डबल रेटिंग से मैं बैटरी को चार्ज कर सकता हूँ थोड़े से पैनल बढ़ा के। सो यू नाउ यू आर गेटिंग द पॉइंट, द C10 रेटिंग इज नॉन एज द फास्ट डिस्चार्ज, वेयर एज द C20 रेटिंग इज नॉन एज अ मीडियम डिस्चार्ज। तो C10 बैटरीज हम रिकमेंड करते हैं इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन के लिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए, सोलार के लिए और बाकी दूसरे एप्लीकेशन के लिए जिसकी रेटिंग कम हो वो हम उसको। तो ये ट्रेड ऑफ ये है कि अगर आप और लोअर रेटिंग में जाएंगे तो इसकी जो प्राइसिंग है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती है, कॉम्प्लिकेशन बैटरी डिजाइनिंग बढ़ती चलती है। तो अभी जो मैक्सिमम कॉम्पिटिशन मार्केट में है C20 और C10 बैटरी के बीच में होता है। C20 बैटरी की अगर मैं कॉस्ट की बात करूं रफली किसी भी एक कंपनी के लिए, इफ C20 बैटरी ऑफ 100 एम्पियर इज अवेलेबल इनटू द मार्केट एट द कॉस्ट ऑफ ₹6,000, देन C10 बैटरी ऑफ द सेम रेटिंग ऑफ द सेम कंपनी इज अवेलेबल इनटू द मार्केट एट द कॉस्ट ऑफ ₹9,000, 6,000 वर्सेस 9,000, सो दिस द प्राइसिंग डिफरेंस, ऑलमोस्ट 30-40% प्राइस में डिफरेंस आ जाता है। So now coming to comparison of the batteries in electric vehicles. So in electric vehicles, if we compare the lithium-ion battery, nickel metal, lead acid and ultra capacitor, these technologies, you see the point of view of energy efficiency and weight, all are good. Energy efficient, all are weight also, all are the lower weight. But lithium-ion battery is the battery which fitted with all the features of pricing, efficiency, temperature performance, weight, and life cycle. So that's why most popular batteries in EV are the lithium ion today, but still lead acid is also, people are using, some companies are using lead acid also and selling their economic products, economic range of their products. Now next is the battery charger. So बैटरी चार्जर हम सभी लोग जानते हैं, हम लोग मोबाइल चार्ज करते हैं तो मोबाइल में एक बैटरी होती है जिसको हम चार्ज करते हैं, उसको चार्ज करने के लिए हमारे पास में एक SMPS टाइप अरेंजमेंट होता है जिससे हम AC से हम DC कन्वर्ट करते हैं, उस रेक्टिफायर से उस DC को हम बैटरी को देते हैं और बैटरी चार्ज होती है। सिंपल प्रोसेस है चार्जिंग की, बट देर आर डिफरेंट सेवरल काइंड ऑफ चार्जिंग टेक्निक्स और सेवरल काइंड ऑफ चार्जिंग मेथडोलॉजीज बाई विच वी कैन चार्ज द बैटरीज। So here I can explain about the electric vehicle. There are three levels, level one charging, level one, level two charging and level three charging. So these three levels are the charging are three levels or three types of charging is normally nowadays popular are being used by the electric vehicles. So you can see the first charging level is the single phase kind of arrangement in which 120 volt is the output voltage. In the second method, the 240 volt is the output voltage, and in the third method, which is the fastest charging method, has the 480 volt three phase charging arrangement. If I compare the rating of the current, then in these three technologies, so the first one is the maximum 16 ampere it can support, means it can support to only 1.9 or 2 kilowatt of the load, whereas the second technology can support up to 80 ampere or up to the load of 19 kilowatt. Third one, which is the super way of the charging, just Tesla ke bhi
चार्जिंग स्टेशंस होते हैं, या आपने दिल्ली में देखे होंगे कहीं, या कहीं मेट्रो सिटी में जहाँ भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यूज हो रहे हैं, सच काइंड ऑफ चार्जिंग स्टेशंस आर नाउ इंस्टॉल्ड ऑन द रोड साइड वेयर यू कैन गेट द 480 वोल्ट सप्लाई एंड यू कैन गेट द मैक्सिमम 125 एम्पीयर करंट एंड 90 किलोवाट तक का लोड ले सकते हैं, जिससे हम जितना भी एक सुपर इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाया है, जो स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल्स होते हैं जिसमें हमें ज्यादा पावर की जरूरत होती है, उस तरीके के व्हीकल को चार्ज करें। सो डिपेंड्स ऑन द चार्जिंग टाइम एंड डिपेंड्स ऑन द लोड एंड डिपेंड्स ऑन द वोल्टेज एंड करंट रेटिंग, ये तीनों टेक्नोलॉजी डिफर करती है। बट इम्पॉर्टेंट इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि अगर हम फर्स्ट टेक्निक को देखते हैं तो इसमें 3 से 5 किलोमीटर की चार्जिंग जो होती है वो 1 घंटे में हो जाती है, वेयर इज सेकेंड में 10 से 20 किलोमीटर की चार्जिंग होती है वो 1 घंटे में हो जाती है, और थर्ड इसमें हम 20 से 30 मिनट के अंदर पूरी बैटरी का 80% हम चार्ज कर पाते हैं, विच इज द मेन ब्रेक थ्रू ऑफ दिस लेवल 3 चार्जिंग। सो लेवल 1 चार्जिंग इज अवेलेबल इन सिंगल फेज 120 वोल्ट, तो इस सिंपल कॉर्ड भी हो सकता है। तो आप एक 2-व्हीलर अगर खरीदते हैं, कोई भी महिंद्रा हीरो, बहुत सारे इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स हैं, तो आपको इस तरीके का एक कॉर्ड आता है जो आप आपके बाइक में लगा सकते हैं और इस तरीके से चार्जिंग पॉइंट पर लगा सकते हैं। लेवल 2 चार्जिंग, जिसमें हम थोड़े से हायर लेवल पर जाके चार्जिंग करना है, तो वो 240 वोल्ट पर रहेगा, लेकिन ये भी सिंगल फेज होता है। और थर्ड जो नॉर्मली कार्स के लिए और बड़े व्हीकल्स के लिए होता है, 3 फेज बेस्ड होता है, दिस इज द 440 वोल्ट, दिस काइंड ऑफ स्टेशन, चार्जिंग स्टेशन इज देयर। दिस लुक लाइक इज सेम लाइक अ पेट्रोल पंप, सो यहाँ पर हम पेट्रोल की जगह पे यहाँ पे से हम इस कॉर्ड से इलेक्ट्रिक मेंस कनेक्ट करते हैं व्हीकल के अंदर और हम बैटरी को चार्ज करते हैं। बैटरी को चार्ज करने के लिए हम 80% तक तो बहुत फास्ट चार्ज कर सकते हैं, इससे 80 से 100% ये ट्रिकल चार्जिंग मोड में जाता है। इसलिए मैक्सिमम चार्जिंग स्टेशन जो ईवी वाली कंपनीज होती है वो उनके स्पेसिफिकेशंस अगर आप पढ़ोगे तो यू विल फाइंड ऑलवेज कि इतने 1 घंटे में 80% चार्ज कर देगा, बाकी वो उसमें ये नहीं लिखते कि 80 से 100% चार्ज करने के लिए और 1 घंटा लगेगा, बिकॉज दैट इज अ ट्रिकल चार्जिंग मेथड। तो हम 80% तक जब भी हम किसी बैटरी को चार्ज कर लेते हैं तो ऑलवेज इट गोज टू द ट्रिकल चार्जिंग मेथड, जिसमें स्लो चार्जिंग होती है बैटरी चार्जिंग के लिए। उसका रीजन ये होता है कि नॉर्मली बैटरी चार्जिंग जो होती है वो CCCV मोड कहा जाता है उनके चार्जिंग के लिए, जो कॉन्स्टेंट करंट और कॉन्स्टेंट वोल्टेज चार्जिंग कही जाती है इस मोड में। तो जब शुरुआत में बैटरी पूरी खाली होती है, इमेजिन अ बैटरी विच इज टोटली एम्प्टी, आप एक 12 वोल्ट की बैटरी को चार्ज करने जा रहे हैं वो पूरी खाली है, उसमें कुछ भी चार्ज नहीं है, आपका 12 वोल्ट की जगह पे उसमें 1.2-1.3 वोल्ट आ रहा है, ठीक है, मतलब बिल्कुल एम्प्टी है, तो वोल्टेज तो उसमें कुछ भी नहीं है। अब हम उसके अंदर कॉन्स्टेंट करंट मोड यूज करते हैं चार्जिंग का, और एक मैक्सिमम करंट के साथ में, कॉन्स्टेंट करंट के साथ में हम उसको फीड करते हैं और उसको भरते चलते हैं। एक सर्टन लिमिट तक जब वो आ जाता है 70-80% तक, जब उसके अंदर बैटरी का लेवल अच्छा खासा बढ़ जाता है, जो वो 11.8 वोल्ट या 11.7 वोल्ट तक पहुंच जाता है अगर 12 वोल्ट की बैटरी है, तो अब हमें वहां से उस बैटरी का जो मोड है वो कॉन्स्टेंट वोल्टेज मोड में स्विच करना होता है। हम उसको कॉन्स्टेंट वोल्टेज मोड में स्विच कर देते हैं क्योंकि अब हमें वहां पे उतनी इलेक्ट्रिक करंट की जरूरत नहीं है, अब हम ट्रिकल चार्जिंग मोड में चले जाते हैं, कॉन्स्टेंट वोल्टेज मोड में चले जाते हैं, तब एक स्मॉल करंट के साथ में बैटरी चार्ज होती है, और वो स्मॉल करंट के साथ में चूंकि चार्ज होती है तो उसमें ज्यादा समय लगता है बैटरी चार्जिंग के लिए। तब आप ऐसे समझ सकते हैं कि बैटरी एक कंटेनर है, जिस कंटेनर को भरने के लिए हम 80% को तो हम फास्टली भर सकते हैं क्योंकि उसका तब रेजिस्टेंस कम है तो फुल करंट लेता है, लेकिन जैसे ही हम उसके अंदर पूरा उसको चार्ज कर देते हैं तो उसका समझ लीजिए इस तरीके से समझे हम उसको दूसरी सिंपल लैंग्वेज में समझने के लिए, कि अब उसमें उतना रेजिस्टेंस उसका हाई हो गया कि उसको करंट नहीं चाहिए, उसमें उतना केमिकल भर चुका है कि अब उसमें बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस हो गया है, अब उसको करंट कम लेगा, वो अब कम करंट ही उसके लेगा। अब ज्यादा करंट से अगर आपने दिया तो अंदर जो इलेक्ट्रोकेमिकल जो केमिकल सॉल्यूशन भरा हुआ है इट विल बी हीटेड और वो ब्लास्ट हो सकता है, इसलिए हम ट्रिकल चार्जिंग मोड में चले जाते हैं। इसके अलावा भी कई तरह के बैटरी चार्जिंग के टेक्निक्स होती है दैट वी कैन सी लेटर ऑन द पावर इलेक्ट्रॉनिक्स सेक्शन, की PWM चार्जिंग होती है, जैसे सोलर में MPPT चार्जिंग होती है जिसको हम मैक्सिमम पावर पॉइंट ट्रैकिंग कहते हैं, फ्लोट चार्जिंग होती है, एब्जॉर्प्शन चार्जिंग होती है, बल्क चार्जिंग होती है, वेरियस वेज ऑफ चार्जिंग मेथड्स आर देयर बेस्ड ऑन द टेक्नोलॉजी, बेस्ड ऑन द एप्लीकेशन दिस चार्जिंग टेक्निक्स आर बीइंग यूज्ड। PWM kind of technology is the very popular one, जो हम normally use करते हैं, pulse width modulation kind of arrangement। हम power electronics जब देखेंगे उसके अंदर हम इस
चार्जिंग टेक्निक को भी समझेंगे कि कैसे चार्जिंग टेक्निक काम करती है। अब हम मोटर्स पे बात करते हैं। मोटर्स, इलेक्ट्रिक मोटर्स जो होती है बेसिकली, तो वो एसी हो सकती है, डीसी हो सकती है और हाइब्रिड हो सकती है। मोटर्स, कोई भी इलेक्ट्रिक मोटर होती है, दैट मोटर्स वर्क्स ऑन द बेसिक प्रिंसिपल कि अगर आप कोई भी एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है और उसमें कोई करंट कैरिंग या मैग्नेट है, उसके बीच में आप मैग्नेट के नॉर्थ और साउथ पोल है, उसके बीच में अगर आप कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर रख देते हैं, तो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के इंटरसेक्शन से टॉर्क प्रोड्यूस होता है और उससे जो सेंटर में रखा हुआ जो करंट कैरिंग कंडक्टर है वो घूमने लगता है। सिंपल, ये हम पढ़ते आए हैं एसी मशीन्स में, डीसी मशीन्स में, ये हम थ्योरी पढ़ते आए हैं। पर हम यहाँ पे क्लासिफिकेशन ऐसा देखें कि अगर हम मोटर को डिवाइड करें कि एसी सेक्शन में, डीसी सेक्शन में, हाइब्रिड में, तो हाइब्रिड मतलब वो हो गया जो डीसी और एसी दोनों का इस्तेमाल करती है। तो जैसे कुछ मोटर्स होती है, जैसे एग्जांपल के लिए मैं बीएलडीसी मोटर का नाम लूंगा, यहाँ पे ब्रशलेस डीसी मोटर होती है। हमें कहने के लिए तो डीसी मोटर लग रही है, लेकिन ब्रशलेस डीसी मोटर जितनी भी मोटर्स होती है, दे ऑलवेज वर्क ऑन द 3 phase, 4 phase, or 5 phases, मल्टीपल फेजेस में काम करती है जिसमें मल्टीपल वाइंडिंग्स होती है। सो इट टेक्स द डीसी इनपुट, देयर इज अ इन्वर्टर व्हिच कन्वर्ट्स द डीसी इनटू द एसी पल्सेस, एंड दैट पल्सेस आर मूविंग द शाफ्ट और मूविंग द डिसाइडिंग द स्पीड ऑफ द मोटर। सो दिस पावर इलेक्ट्रॉनिक्स कम्स इनटू द पिक्चर। तो ये एक हाइब्रिड वर्जन हो गया, बीएलडीसी मोटर एक तरीके की हाइब्रिड वर्जन हो गया। इस बीएलडीसी मोटर मतलब ब्रशलेस डीसी मोटर, जिसमें ब्रश नहीं होते, वो इन रनर भी हो सकती है और आउट रनर भी होती है। और ब्रश्ड डीसी मोटर तो आपने पढ़ी होगी कि सीरीज मोटर होती है, शंट मोटर होती है, कंपाउंड मोटर होती है, ये सारी ब्रश्ड डीसी मोटर्स होती है। सो नॉर्मल में भी होती है और हाइब्रिड में भी हो सकती है। एसी मोटर जैसे इंडक्शन मोटर होती है, हमने सिंगल फेज इंडक्शन मोटर सुना होगा, आपने सिंगल फेज कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर पढ़ा होगा, स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर आपने सुना होगा, ये सारे इंडक्शन मोटर्स सारे एसी मोटर्स होते हैं। If we talk about the DC motors, so a DC motor is a machine which converts electric energy into mechanical energy. तो so you can see here, जैसा कि हमने शुरुआत में भी बात करी, ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है और ये बीच में जो आपको यहाँ से रेड और ब्लू दिख रहा है, ये एक आर्मेचर है, एक आर्म है। इस आर्म को हम एनर्जी देते हैं। इसलिए कभी भी आप डीसी, कोई इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट्स हैं तो आप जानते होंगे कि डीसी मशीन को मूव करने के लिए आपको फील्ड वाइंडिंग होती है और एक आर्मेचर वाइंडिंग होती है। तो हम फील्ड वाइंडिंग मतलब ये मैग्नेट होते हैं, इसको जो इलेक्ट्रोमैग्नेट की कॉइल होती है उसको हम सप्लाई देते हैं, तो ये एनर्जाइज होते हैं, ये मैग्नेट फील्ड बनती है, और यहाँ से आर्मेचर को हम इलेक्ट्रिक सप्लाई देते हैं जिससे इलेक्ट्रिक फील्ड जो बनती है इस कंडक्टर के अंदर। तो ये प्योर इलेक्ट्रिकल करंट कैरिंग कंडक्टर होता है जो इस इलेक्ट्रोमैग्नेट के बीच में बैठा है। सो दिस मैग्नेटिक लाइन्स इंटरसेक्ट विथ ईच अदर, इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक लाइन्स आर इंटरसेक्ट विथ ईच अदर एंड हेंस द टॉर्क इज प्रोड्यूस एंड आर्मेचर स्टार्टेड टू मूव एंड द रोटर कनेक्टेड विथ टू इट स्टार्टेड टू मूव। दिस इज द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ डीसी मोटर। ऑलमोस्ट ऑल द डीसी मोटर्स आर द यूजिंग द ब्रश, बट बीएलडीसी मोटर्स आर पॉपुलर इन द इलेक्ट्रिक व्हीकल। So there are AC motor and DC motors. So if we differentiate it, AC motors are powered from the AC current, and whereas the AC motors are using the conversion of current is not required because it directly prime source can be used. AC motors are used where the power performance is high, where the torque is high, where the high torque is required. It can be single phase or three phase. AC motors armatures do not rotate while magnetic field continuously rotate. Our repairing of DC motor is costly. AC motors does not use as the brushes. AC motors have longer lifespan. These are the some basic fundamentals of the AC motors. Whereas the DC motor take vice versa. It's a ulta hota hai, jisme hume AC se rectification karke DC chalana hota hai. Kam torque ke liye use karte hai. Ye brush wali bhi ho sakti hai, without brush wali bhi ho sakti hai DC motors. Chote operations ke liye use kiya jata hai. Isme longer lifespan nahi hota hai. Iske repairing ek issue hota hai. और इसके अंदर एक्सटर्नल कोई स्टार्टर्स वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती है डीसी मोटर की, जैसे कि एसी में हमें स्टार्टर्स वगैरह की जरूरत पड़ती है। सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन एसी मोटर एंड डीसी मोटर। सो बोथ एसी मोटर एंड डीसी मोटर आर यूज्ड इन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स। सो दिस टू मशीन्स आर पॉपुलर इन इलेक्ट्रिक व्हीकल। वी नीड टू अंडरस्टैंड अबाउट दीज टू मशीन्स, दैट्स व्हाई आई हैव टेकन दिस टॉपिक्स टूडे इन दिस सेशन। Now before proceeding it, just I want to revise it because time is
is very less. So I want to revise what we have seen today. If I am coming from my previous slide, first slide, we have seen the need of the electric vehicle. कि हमें 2019 तक जब अगर इतना व्हीकल रोड पे है तो हमें व्हीकल इलेक्ट्रिक व्हीकल की जरूरत पड़ेगी ही. इलेक्ट्रिक व्हीकल जिसमें इंटरनल कंबशन की जगह पे मोटर और एक प्रोपल्शन के लिए हम बैटरी का इस्तेमाल करते हैं. हिस्ट्री हमने देख ली कि हिस्ट्री 1800 में जब 1859 में जब लेड एसिड बैटरी का इस्तेमाल हुआ था तब 1881 में पहले इलेक्ट्रिक कार बनी थी. फिर कुछ इस तरीके से कार्स का डेवलपमेंट हुआ था. कंसर्न्स कुछ भी हो कि स्पीड और स्पीड से माइलेज से रिलेटेड या कॉस्ट से रिलेटेड ये सभी ओवरकम हो रहे हैं धीरे धीरे डेवलपमेंट के द्वारा. लेकिन नीड है आज की क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग को रोकना भी हमारा एक ऑब्जेक्टिव है. कार्बन फुटप्रिंट को रोकना भी हमारा कम करना भी हमारा एक ऑब्जेक्टिव है. इलेक्ट्रिक व्हीकल हमने देख लिया कि कन्वेंशनल हाइब्रिड और बैटरी तीनों तरह से हो सकते हैं जबकि हाइब्रिड में दोनों टेक्नोलॉजी बैटरी और कन्वेंशनल दोनों का इस्तेमाल किया जाता है जबकि प्योर बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल में सिर्फ बैटरी और मोटर का इस्तेमाल होता है. हाइब्रिड व्हीकल के अंदर हाइब्रिड टेक्नोलॉजी होती है मतलब दोनों फ्यूल सेल या गैसोलीन इंजन या डीजल इंजन साथ ही साथ मोटर और बैटरी भी होती है. वर्किंग प्रिंसिपल हमने देखा कि किस तरीके से मोटर को हम बैटरी से ड्राइव करते हैं और जो ये जो वर्किंग प्रिंसिपल है हाइब्रिड इलेक्ट्रिक व्हीकल में दो तरह से हो सकता है. एक पैरेलल हाइब्रिड हो सकता है और एक सीरीज हाइब्रिड हो सकता है. पैरेलल हाइब्रिड में बैटरी से भी पावर आता है और इंजन से भी आता है जबकि सीरीज हाइब्रिड में सिर्फ या तो इंजन से आएगा या बैटरी से आएगा. बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर बैटरी चार्जर मोटर और कंट्रोलर ये चार मेन सेगमेंट्स होते हैं. बैटरीज तरह तरह की हमने बैटरीज के ऊपर डिस्कशन किया जिसमें सोलर सेल फ्यूल सेल्स हमने नैनो टेक्नोलॉजी बेस्ड सोलर सेल की भी बात करी और लिथियम आयन सेल्स की भी बात करी. बैटरी के इस्तेमाल बैटरी के C10 और C20 टाइप को भी हमने समझा जो इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन में यूज किए जा रहे हैं और इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी यूज किए जा रहे हैं. तो हमने यहाँ पर देखा इस कॉन्फिगरेशन के लिथियम आयन बैटरी हमें सबसे बेस्ट आज तक सूटेबल लगती है. चार्जिंग की टेक्नोलॉजी तीन तरह से आज के डेट में इम्प्लीमेंटेड है मार्केट में जिनके हमने वोल्टेज रेटिंग्स देखी उसके ऑपरेशनल वोल्टेजेस देखे और उनके परफॉर्मेंस और उनसे टाइम उनकी टाइम लिमिट्स देखी कि कितनी देर में बैटरी को कितना चार्ज कर पा दे. मोटर्स के हमने टाइप देखे एसी मोटर डीसी मोटर हाइब्रिड मोटर्स और मोटर्स को हमने डीसी मोटर और एसी मोटर के अंदर हमने अंतर समझा. नेक्स्ट सेक्शन में हम आगे इसके बाद में इलेक्ट्रिक मोटर्स और फिर उसके बाद में चार्ज कंट्रोलर्स और फिर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स समझेंगे. टाइम चूंकि ज्यादा नहीं है तो मैं यहाँ पर सेशन को क्लोज करना चाहता हूँ. इसके पहले सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप सब लोग आपके क्वेरीज को भी शेयर कर सकते हैं और आपके ईमेल आईडीज भी शेयर कीजिए ताकि हम लोग उस पर रिस्पॉन्ड करें. आगे आपके जो भी ईमेल आईडीज के ऊपर आगे भी हम डाटा शेयर करते रहेंगे. सो वंस अगेन आई एम थैंक यू वेरी मच टू नीमी टीम फॉर गिविंग द अपॉर्चुनिटी फॉर दिस वेबिनार. थैंक यू.